ये देखिए कितने टूरिस्ट आ गए अब यहाँ पे। वाटरफॉल देखिए तो ऊपर से आ रहा है और ऊपर भी नहाने की जगह बनी हुई है यहाँ पे। और वो डाले कपड़े और ये नीचे निशोर नहा रहे हैं नीचे और साक्षी बैठी वहाँ पे। देखिए कितना अच्छा वाटरफॉल है यहाँ पे।